इसमें क्या डाला? मेयोनीज डाला, बटर बटर। ओ बटर डाला, वेजिटेबल डाला, मैगी का मसाला डाला, ओके फिर चिली पाउडर डाला, ओके। अभी गार्लिक डालूंगा। अच्छा बाकी लड़की लोग ही मोबाइल अच्छे से रखते हैं, लड़के लोग के कंपेरिजन करो लड़के लोग का, तो लड़की लोग मोबाइल अच्छे से रखते हैं। टाइम लगेगा आने में। क्या उड़ गया नोट? किधर क्या उड़ के? मेरे बाकड़े के नीचे रहेगा तो अगली बार 10 रुपये डिस्काउंट दूंगा। ये मिनरल वाटर में बनाता हूँ मैं। ओह मिनरल वाटर में। अच्छा इसको मिला 900 रुपये मिला अभी। हाँ वो बनने का पैसा। हाँ वो सर जी ले लो, मिल गया आपका 10 रुपये। हाँ उड़ा देना सर। इसको ही आज पैसा मिल गया भाई। देखो अभी रखो। नहीं सर ले लो आप। रखो आज दिन भर में 30 रुपया मिला इसको। उसमें से 30 मेरे को दिया। आप सोचो में 100 गिरा हो तो अच्छा होता। नहीं ऐसा कुछ नहीं है सर, उससे पहले वो 20 पा चुका है। आते आते जब वहाँ से आया ना तभी 20 पाया। मैंने बोला मेरा है, मैं बोला मेरा है, नहीं तो बोलता है मैं 20 पाया, जाने जाएगा। इसका लक्की दिन है आज का।
how they serve.